हेलो प्रेग्नेंट लेडीज़, जब आपको थर्ड ट्राइमेस्टर में कोल्ड या कफ़ होता है तो जब बेसिकली आप खांसते हो तो इतना प्रेशर पड़ता है, मतलब ऐसे लगता है पेट फट जाएगा एकदम से। तो बहुत ही दिक्कत होती है, मतलब इजी नहीं होता, मतलब मुझे लगा था। और सांस भी नहीं आती, रिब्स पे बहुत प्रेशर पड़ता है खांसते हुए। तो ये सारी चीज़ें, और कफ़ और कोल्ड ऐसी चीज़ें जो एकदम से नहीं जाता है। तो प्लीज़ सर्दी है, ध्यान रखें, क्योंकि हो गया तो बहुत दिक्कत होगी। बाय बाय, टेक केयर।